हेलो दोस्तों, ये ओ जनरल की एयर कंडीशनर है, थाईलैंड मॉडल। इस एसी का ना कोई मुकाबला नहीं है कूलिंग में। बाई फार सबसे बेस्ट कूलिंग इसी एयर कंडीशनर की मानी जाती है और मैं इसको पिछले 2-3 दिन से एक्सपीरियंस भी कर रहा हूँ। जैसे ही मैंने मेरे रूम में लगवाई है तब से इसको एक्सपीरियंस कर रहा हूँ। तो अगर आपको एयर कंडीशनर लेनी है तो थोड़ा बजट बढ़ा लीजिए और यही लीजिए, मैं इसको रिकमेंड करूँगा। बिकॉज़ अभी तक मेरा इससे एक्सपीरियंस 3 दिन ही हुए हैं, लेकिन काफ़ी बेटर एक्सपीरियंस है। बिकॉज़ मेरे घर में और भी एयर कंडीशनर है, बट बाय फार दिस वन इज़ मच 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 बेटर।